न्यू इको स्पोर्ट के बारे में सबको बड़ी बेसब्री से इंतजार है। वजह यह है कि इंडिया का मिनी एसयूवी मार्केट बहुत कॉम्पिटिटिव होते जा रहा है। डस्टर और इको स्पोर्ट के आने के बाद से इसमें बहुत हलचल थी। शुरुआत हुई ब्रेजा से, WRV, क्रेटा और अभी हाल में लॉन्च की गई नेक्सॉन। इतनी सारी कारें जिस सेगमेंट में मौजूद हों वहां कंपटीशन तो बनता है और सभी कारें एक से बढ़कर एक है। लेकिन इको स्पोर्ट में नया क्या आने वाला है इस पर सबकी निगाह है। कुछ खबरें और अफवाहें भी साथ में हैं। चलिए फिर आज इसी पर बात करते हैं। मैं हूं आपका होस्ट अमित और आप देख रहे हैं आस्क कार्गो। जो नए लॉन्चिंग के समय आपको जाननी चाहिए, लॉन्चिंग से ठीक पहले वो सारी इंफॉर्मेशन आपके साथ है। यानी लॉन्चिंग का एक्साइटमेंट लगभग खत्म करने वाला हूं मैं अपने इसी वीडियो के थ्रू। चलिए फिर शेयर करता हूं एक एक करके कुछ खास पॉइंट जो इसे बिल्कुल पुरानी कार से अलग बना देते हैं। सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है लुक्स। लुक्स में यह और अग्रेसिव हो गई, फ्रंट ग्रिल बड़ी हो गई है, साथ में प्रोजेक्शन हेडलैम्प, डे टाइम रनिंग लाइट बेहतरीन लग रहे हैं। हाँ, रियर का लुक जो आपने अभी तक पिक्चर्स में देखा था उसके हिसाब से वैसा ही रहेगा, बस उसमें टेल गेट के ऊपर व्हील जुड़ जाएगा जैसा कि इंडियन वेरिएंट में होता है, क्योंकि इंडिया में 5 व्हील होने चाहिए कार के भीतर। विदेशों में ऐसे नियम नहीं है, तो वहां 4 व्हील कार ही होती है, इसलिए स्टेपनी के लगाने की जगह बनाने की जरूरत ही नहीं होती उनको। लेकिन इंडिया में ऐसा होता है, इसलिए स्टेपनी की जगह दरवाजे में ही रहेगी जैसा कि पहले था। लुक्स देखने में बेहतरीन है, डुअल टोन हो जाएगी, मतलब रूफ का कलर बदल जाएगा, लेकिन सारे स्ट्राइकिंग कलर्स मौजूद रहेंगे ऐसी उम्मीद है। एक दो नए कलर्स दिए जा सकते हैं, लेकिन जो सबसे बड़ा चेंज आपको मिलेगा वह पोजीशन हेडलैम्प और लाइटिंग में आपको दिखेगा, फ्रंट से और बाहर से देखते हुए। अब चलते हैं इंजन की तरफ, और इंजन में ध्यान से देखा जाए तो सारी दुनिया पलट गई है। यहाँ पर पेट्रोल इंजन 1.5 लीटर वाला जो आप पाया करते थे वह अब नजारा है, उसकी जगह पे बिल्कुल ब्रांड न्यू चमचमाते हुए इंजन ने ले लिया। यह 3 सिलेंडर 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन 123 PS की पावर देता है, जो कि इस सेगमेंट में सबसे ज्यादा है, सबसे ज्यादा। यह नया 1.5 लीटर TI VCT इंजन जो आपको 123 PS की पावर दे रहा है, और साथ में आपको मिल रहा है 150 Nm का टॉर्क। यानी टॉर्क और पावर दोनों ही आपको बेहतरीन मिल रहे हैं इस नए इंजन के साथ। यह नेचुरली एस्पायर्ड 3 सिलेंडर इनलाइन पेट्रोल इंजन बेहतरीन पावर भी दे रहा है, साथ ही साथ इसके काफी नॉइज और वाइब्रेशन कम होने की उम्मीद है, जैसा कि फोर्ड ने जताया है अपनी प्रेस रिलीज के थ्रू। और साथ में उन्होंने यह भी कहा है कि इस नए इंजन के साथ पॉल्यूशन नॉर्म्स को कवर कर पाना बहुत ईजी हो गया है उनके लिए, यानी कि यह इंजन पॉल्यूशन भी नहीं करेगा। इस इंजन में यह सारी काबिलियतें इन्होंने पाई हैं सिर्फ नए कैमशाफ्ट की डिजाइनिंग की वजह से ही नहीं, कई और भी बड़े चेंजेस हैं। यानी यह कंप्लीट न्यू इंजन सिर्फ उन्होंने तैयार किया अपनी नई फैक्ट्री में जो उन्होंने सानंद गुजरात में लगाई थी। हाँ, फोर्ड की जो नई फैक्ट्री, फोर्ड इंडिया से जान ही रही है, यह दमदार ढंग से अपनी प्रेजेंस बनाए रखते जा रही है। और आपको जानकर ताजुब ना हो, क्योंकि यह इंडिया से एक्सपोर्ट करने वाली सबसे बड़ी कंपनी है, क्योंकि इसका मुकाबला एक्सपोर्ट में कोई भी कंपनी नहीं कर पाती। यह पिछले कई सालों से लगातार लीडर की तरह रूल कर रही है एक्सपोर्ट मार्केट में। इस नए इंजन से आपको ना तो वो वाइब्रेशन और नॉइज मिलेगा जो कि पहले मिला करता था, यानी कुल मिला के नया इंजन फोर्ड के लिए शायद लकी बनने वाला है। न्यू टेक्नोलॉजी पर तैयार किया गया यह इंजन जितनी बेहतरीन पावर दे रहा है, मुझे उम्मीद है कि शायद यह कार को नया जीवन भी देगा, क्योंकि इसका वेट भी काफी कम है। यानी कि अब पावर टू वेट रेशियो भी काफी बेहतर बन जाएगा। पावर भी बढ़ी है और इत्तेफाक से वेट भी कम हो गया है इंजन का, यानी सोने पे सुहागा। चले इंटीरियर की तरफ, तो कार में इंटीरियर में बहुत बड़ा चेंज है। वह सबसे बड़ा चेंज है कि पूरा डैशबोर्ड ही दूसरा है। यानी अब आपको मिल गया है एक फ्लोटिंग टच स्क्रीन जिसमें आपको नेविगेशन और उसके अलावा भी कई आपको फीचर्स मिल सकते हैं। मे बी पॉसिबल कि आपको मिरर लिंक और एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले जैसी भी सहूलियतें शामिल हो जाए। लेकिन यह म्यूजिक सिस्टम पहले उनका जो रहा वह आवाज तो बहुत अच्छी दिया करता था, लेकिन वह देखने में कोई लुक्स नहीं हुआ करते थे। लेकिन अब यह नया टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम बेहतरीन लुक्स के साथ भी आता है। कार हमेशा की तरह बेहतरीन हैंडलिंग आपको देगी, क्योंकि इसके प्लेटफॉर्म में कोई भी चेंज नहीं आया है। यह अब भी वही 200 mm की ग्राउंड क्लियरेंस आपको देती है, जो कि काफी शानदार है इंडियन कंडीशन के हिसाब से। हाईवे और रफ रोड में इसकी हैंडलिंग का कोई जोड़ नहीं है अभी भी इंडियन मार्केट में। यानी इंडियन मार्केट में इस कार की सभी कमियों को दूर किया जा रहा है। अब यह देखते हैं कि कैसा परफॉर्म करेगा
प्रैक्टिकल कंडीशन में। प्राइस क्या होगी अगर मैं इस बारे में अभी से कोई आइडिया लगाना चाहूं, मैं ज्योतिषी नहीं हूं, लेकिन मुझे यह उम्मीद है कि यह प्राइसिंग में कुछ कम होगा, क्योंकि न्यू इंजन की वजह से इनकी कॉस्टिंग भी काफी कम हुई होगी। मार्केट कॉम्पिटिटिव है और काफी टफ भी है। अभी कुछ सालों से यह तो बात बिल्कुल सच है कि फोर्ड इकोस्पोर्ट ब्रेजा के बाद दूसरी सबसे ज्यादा बिकने वाली मिनी एसयूवी थी, लेकिन यह भी सही है कि नए मार्केट में कंपटीशन आने के साथ साथ नेक्सॉन ने भी अपनी जगह बना ली है और अब उसको कम्पीट करना इकोस्पोर्ट के लिए मुश्किल होगा, क्योंकि वह काफी वैल्यू फॉर मनी पैकेज के साथ आ रही है। इसलिए मैं ये उम्मीद रखता हूं कि शायद फोर्ड भी अपनी प्राइस में अग्रेसिवली कटौती करेगा। यह कोई डाउट की बात ना हो कि अगर 6,99,000 रुपीज से अपनी कार को स्टार्ट कर दे फोर्ड, और यह आखिरी में जाएगी 12,50,000 रुपीज तक, जैसा कि उम्मीद है। हाँ, यह कार अपने 1.5 लीटर पेट्रोल इंजन जो आपके बारे में बताया, उसके अलावा 1.5 लीटर TDCI इंजन के साथ मौजूद रहेगी और इसका 6 स्पीड डुअल क्लच ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन सिस्टम भी साथ में बना रहेगा। यानी कि यह इकलौती ऐसी मिनी एसयूवी होगी जो कि डुअल क्लच ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ आती है। कार के स्पेस में कोई भी चेंज नहीं आएगा, बूट स्पेस भी सिमिलर बना रहेगा, प्लेटफॉर्म भी वही सेम है और ग्राउंड क्लियरेंस भी वही सेम है। इसमें कोई बड़ा चेंज नहीं मिल रहा है, यानी जो भी चेंज है वह इंजन पेट्रोल इंजन में है, इंफोटेनमेंट सिस्टम और कंप्लीट डैशबोर्ड में है, और फ्रंट के लुक्स में है, जिसमें कि आपको प्रोजेक्शन हेडलैम्प भी मिल रहे हैं। अब असली चीज इसकी प्राइसिंग पर डिपेंड करेगा। क्या इसकी प्राइसिंग नेक्सॉन की तरह बेहतरीन होगी या फिर अपनी प्रीमियमनेस को बरकरार रखेगी इकोस्पोर्ट, इस पर डिपेंड करता है। हाँ, आप नीचे कमेंट में लिख के मुझे बताइए कि आप क्या प्राइस एक्सपेक्ट कर रहे हैं नई इकोस्पोर्ट के साथ। यह कोई रिव्यू नहीं है, क्योंकि कार को अभी किसी ने देखा ही नहीं है, चलाया ही नहीं है। यह एक प्रीव्यू है। प्रीव्यू का मतलब मैं आपको पहले से एक विजन दे रहा हूं, एक आइडिया दे रहा हूं कि यह कार कैसी होगी। इस कार का लॉन्च है 9 नवंबर को, तभी आप बेहतर ढंग से समझ सकेंगे कि इस कार की प्राइसिंग कैसी है और वह अपनी प्राइस को जस्टिफाइड करती है या नहीं। अगर जस्टिफाइड करती है तो क्या यह रीजनेबल की रेंज में आएगी या वैल्यू फॉर मनी बन जाएगी नेक्सॉन की तरह से? क्या यह बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव तो नहीं हो जाएगी? यह सारी चीजों से पर्दा उठेगा 9 नवंबर को। तब तक कार के बारे में आपके पास सारी इंफॉर्मेशन आ गई, यानी कि नए कार में आपको इनके अलावा कुछ भी नया देखने को नहीं मिलेगा। बस नई चीज जो मिलेगी आपको जानने को वह होगी इसकी प्राइसिंग। तो फिर मिलते हैं 9 नवंबर को और जानते हैं इसकी प्राइसिंग क्या होगी। हाँ, यह वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, नहीं अच्छा लगा डिसलाइक कीजिएगा, लेकिन कुछ जरूर कीजिएगा। मैं अमित अपने प्रोग्राम में न्यूज, रिव्यूज, आपके क्वेश्चन आंसर और नई नई आने वाली कारों के बारे में भी बताया करता हूं, वह भी सबसे पहले और पूरे एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन के साथ। अगर आप ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो रेगुलर देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिए। सब्सक्रिप्शन का बटन ठीक नीचे है रेड कलर का, अभी दबा दीजिए। और एज ए VIP सब्सक्राइबर सबसे पहले हमारे वीडियो देखना चाहते हैं, लाइक करना चाहते हैं, कमेंट करना चाहते हैं, बगल में नोटिफिकेशन बेल को भी बजा दीजिए। बगैर नोटिफिकेशन के कैसे पता पड़ेगा क्या कार्गो का नया वीडियो आ गया है? भूलिएगा नहीं। हाँ, अगले वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। देखते रहिए आस्क कार्गो।